welcome back to my channel. And in today's video, we will be learning how to upcycle your old plastic containers. And in this session, I'm not going to teach you anything of decoupage or painting or any messy stuff. I'll be teaching you how to upcycle your beautiful your old containers and convert it into a very, very beautiful containers. And let me show you the samples first, which I have already done. I had these type of empty containers. So this is how I have converted it into such lovely ones. You can see these are the huge ones, 1 kg containers. I really didn't want to throw them away. So I have, you can see, I have used it like this. I have not done any painting, no decoupage, just a simple method of upcycling it. So I'm sure you are liking it. Okay, so let's begin. Okay, for this project, you need empty containers, of course, whatever you have. It is not necessary that you need a white one only. You can take any empty container you want, but I suggest you take the circle ones, because if you take the any other shape apart from circle and square, it is going to give little it will not give a very good finishing, and you will be needing more hard work in getting the right design. So that is why I have taken the round one. Now for that, I have taken this sheet. This is a wallpaper basically, and I have got it from Amazon. To get this wallpaper, if you want the same one, I will just share the link in the description box. But remember that this is an affiliated link with Amazon, so you can try and search for yourself. Not necessary that you have to buy from here. So I have taken this sheet and I will be working on it. Okay, so this is my container and this is my full sheet. So how to measure it? Best is you just measure it with your measuring tape or with scale, but I do it in a very shortcut way. What I do, from wherever I want to put my wallpaper, I just place that there and I just go down and mark the ending point like this. So it is going to be here. So you have to either you mark it with your pencil, or you can mark it by just pressing it. So this is where I have got the mark. So what you have to do is just from there press little bit and make it a straight line, and then you can just straight away you can. So this is the right measurement for my project. Okay, now we'll just cut it and I'll show you. So this was the full sheet. I have measured the length of this and then I have cut the extra sheet that we will be using for the lid. So this is how it will look, and as this is a waterproof wallpaper, it will be very useful for you, for every one of us, as you can wipe it with the wet cloth also, and it will stay for longer years or days, you can say. So this is how you can peel off the paper from the sheet. So I suggest don't peel off the full paper, just remove a little bit, and before that just check out the print on the wallpaper, how it is. If you put it like this, it is going to look in a wrong way. So you have to put it in the straight way. Ulta seedha aapko dekhna zaruri hai. Agar aise rakhoge to mujhe ye ulta lag raha hai kyunki flowers niche ko gir rahe. So this is the right way. It's a flowers upar ko jana. So whatever wallpaper you buy, aap usse saaf se
उसको आप ऑल्टर कर सकते हैं और उस हिसाब से ही चिपकाना। जस्ट बी वेरी केयरफुल अबाउट दैट, क्योंकि प्रिंट्स आपको देखने में लगेगा कि सीधा है बट इट माइट बी उल्टा, सो चेक करके ही लगाना। ओके, नाउ मैंने थोड़ा सा ऊपर का रिमूव किया है एंड आई एम गोइंग टू स्टिक इट ऑन माय शीट लाइक दिस। ओके, अगर आप इसको गलत से चिपका दो तो आप इसको रिमूव कर सकते हो, कुछ नहीं होगा क्योंकि वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग ग्लू भी है और शीट भी बहुत स्ट्रॉन्ग है। ओके, ये मैंने स्टार्टिंग का टिप लगा दिया है, अब आप इसको बहुत ईजीली रिमूव करते जाओ और लगाते जाओ लाइक दिस। दिस पील फ्रॉम डाउन, नीचे से मैं इसको पील कर रही हूँ और ऊपर से मैं इसको चिपका रही हूँ। इट इज़ वेरी वेरी सिंपल एंड योर ओल्ड कंटेनर्स विल लुक वेरी ब्यूटिफुल। ये देखो निकलता जा रहा है, ये देखो पेपर निकल गया और ये मैं इसको स्टिक कर रही हूँ और ये एंड में पहुँच गए हम और ये हो गया। Now, if you can see here, there are little bubbles. You can just press it out. निकल जाएगा वो बाहर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसको भी आप ऐसे करके, अगर कहीं भी आपको बबल्स दिखते हैं तो आप उसको ऐसे ऐसे प्रेस करके आउटर डायरेक्शन में आप निकालोगे तो वो निकल जाएगा। ओके, सो दिस इज डन। अब हम इसका लिड ले लेंगे। लिड लेने के लिए आपको एक उसका तो इसका एक जो लिड है उससे एक छोटा साइज का किसी दूसरे कंटेनर का लिड चाहिए। फॉर एग्जाम्पल दिस, अब आप देखो ये है इसका ओरिजिनल लिड और ये है दूसरा वाला, तो ये थोड़ा सा छोटा है तो यू नीड दिस स्मॉलर वन, सो यू विल जस्ट कट इट आउट। तो ये है हमारा ओरिजिनल लिड और हमने लिया है एक साइज छोटा इससे ताकि इसके बॉर्डर्स में आपको वाइट दिखे, बिकॉज दैट वाइट रियली लुक्स वेरी ब्यूटिफुल। सी, इट विल लुक लाइक दिस। आई वॉन्ट द वाइट टू बी देयर, उसी से थोड़ा अच्छा गेटअप आएगा। कंप्लीट वॉल पेपर लगाने से वो इतना अच्छा नहीं लगेगा। ओके, सो व्हाट आई विल डू, यू हैव टू मार्क इट फर्स्ट। अब आप ये लोगे तो ये पूरा कवर होगा और आपका वॉल पेपर भी काफ़ी वेस्ट हो जाएगा, तो बेटर है कि यू टेक अ स्मॉलर वन और इसको बिल्कुल कॉर्नर से लगा के आप इसको एक मार्क कर लें लाइक दिस एंड इट इज डन। सो दिस पोर्शन यू विल जस्ट कट इट ऑफ विद सिजर एंड देन वी विल स्टिक। ओके, तो दिस हैव ऑलरेडी कट, ये हो गया है कट। अब इसको हम पील करके निकालेंगे और अपने लिड के ऊपर चिपकाएंगे। तो लिड पे चिपकाने का तरीका भी यही है कि आप उसको एक साइड से लगाते जाएं और दूसरी साइड से आप इसको खोलते। तो लेट्स बिगिन। ओके, इसको आप अगर एक साइड से लगाने में आपको प्रॉब्लम हो रही है तो आप इसको खोलें और खोलने के बाद पहले आप इसको पूरा, लेट मी ज़ूम इट एंड शो यू। ओके, आप इसको पूरा खोलोगे और फिर इसको ऑल साइड्स इट शुड बी इक्वल, सिर्फ सेंटर में पहले आप प्रेस करो इस, फिर आप इसको धीरे धीरे छोड़ के सेंटर से आप बाहर की तरफ जाएंगे। ओके, लाइक दिस। तो ये आपका स्टिक हो गया, देखा इतना इजी और इतना ब्यूटीफुल आपने डब्बा बना दिया। तो नाउ लेट्स हैव अ लुक। और ये देखिए, सच अ ब्यूटीफुल बॉक्स। इफ यू वांट यू कैन टेक सम प्रिंटआउट्स फ्रॉम द नेट, आप नहीं तो अपने खुद ही टाइप करके कुछ ऐसे प्यारे से कटआउट्स बना सकते हैं और फिर इसको आप किसी भी शेप में कट करके इसमें स्टिक कर देंगे तो इट विल लुक वेरी वेरी अट्रैक्टिव। और मैं आपको ये भी दिखाने वाली हूँ कि हाउ यू लुक टू। दिस इज द कटआउट आई हैव रिमूव्ड फ्रॉम दैट। अब आप देखो इसके आपने बॉर्डर में थोड़ा डार्क लग रहा है आपको, ये मैंने कलर कर दिया इसको अंदर। अब ये मैंने इसमें ये इंक लगाई है, ये है पिगमेंट इंक, तो इसको मैंने थोड़ा सा साइड्स में ऐसे करके
और थोड़ा थोड़ा अंदर भी टचअप किया. दिस आई हैव बॉट फ्रॉम इट्सी बिट्सी एंड इसके साथ में ये भी आपको लेना पड़ेगा ताकि फिर ये इजीली आपके चारों तरफ स्प्रेड हो जाए. तो इट्सी बिट्सी से अगर आपको 5% डिस्काउंट चाहिए तो आई विल बी लिविंग द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. आप मेरा कूपन कोड यूज़ करेंगे तो आपको उसमें 5% डिस्काउंट मिलेगा ऑनलाइन खरीदने के. ओके, सो दैट इज़ एफिलेटेड लिंक. अब हमें क्या करना है, इसको हमें कवर करना है सेलो टेप से. ओके, तो उसके लिए मैंने लिया है इतना टेप और इसको सेलो टेप से कवर करने वाली है. यस, ओके, टेकिंग केयर कि कोई एयर बबल्स ना आए. इट्स ओके, यहाँ पे स्टिक कर सकते हो आप फिर थोड़ा सा ऐसे फ्रॉम द अदर साइड, क्योंकि उधर थोड़ा सा टेप का मार्क था तो इसलिए मैंने दूसरी साइड से लिया. ओके, अब आपको ये देखना है कि आप इसके सारे एयर बबल्स निकाल दें विद द हेल्प ऑफ अ नाइफ आउटसाइड. आउटर मूवमेंट करते जाओ तो इसका सारा एयर बबल ऐसे निकल जाएगा और उसके बाद आपको इसको कट करना है फ्रॉम ऑल द साइड्स. बिकॉज दिस इज़ अ सेल्फ एडहेसिव शीट, अगर आपके पास नहीं है तो आप टेप के साथ ही लगा दें, अगर है तो आप इसको कट कर सकते हैं. तो मैं इसको अभी रिमूव करके कट करती हूँ फिर देन आई विल शो इट. ओके, सो दिस इज़ हाउ इट विल लुक. ये रीज़न बिहाइंड पुटिंग अ सेलो टेप ऑन टॉप इज़ जो ये आपका प्रिंट आउट है वो और आपका जो लेबल है ये गंदा नहीं होगा. अगर आप चाहें तो आप नॉर्मली रेडीमेड लेबल्स भी ले सकते हैं, अमेजोन में सब कुछ अवेलेबल है और आप उस पर अपने मार्कर से लिख सकते हो वॉट एवर यू वॉन्ट टू राइट. बट आई प्रेफर द प्रिंट्स क्योंकि मुझे प्रिंट से ये जो इवन लिखा हुआ एक फॉन्ट आता है वो मुझे बहुत पसंद है. सो दैट इज़ वाई आई डिसाइडेड टू टेक अ प्रिंट आउट ऑफ दैट. तो अभी हमें ये देखना है जो बैक साइड कौन सी है ये. तो बैक साइड को बैक में रखते हुए वी आर गोइंग टू स्टिक द लेबल हियर लाइक दिस. तो चलो पीछे से इसको रिमूव करते हैं क्योंकि ये सेल्फ एडहेसिव वाला लेबल है मेरा, दैट इज व्हाई आई वुड प्रेफर. और ये ऐसे तो ये इस तरह से लगेगा. ऐसे फिर आप सारे अपने कंटेनर्स को ऐसे मार्क कर सकते हैं एंड दिस इज हाउ इट विल लुक. कीप गोइंग, कीप ग्रोइंग एंड हियर इज योर अपसाइकल्ड container.